हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। ओडिया यूट्यूबर रोजरे आपण मानक पुणी थे स्वागत। केमती अच्छा आपण मैंने आशा करुँच भलरे थे। मु तो साई बाबा कृपार भलरे अच्छी। आज रविवार तो भाईना छुट्टी, मोर सका काम आज बहुत डेरी हो गला, समय हो गला पाखापाखि 9:30 होनी। आज डेरी है, एत डेरी कहीं ना आज बहुत सारा काम थिला सकाळु, माने घर पोछिबा, तापरे बहुत सारा पेंट सार्ट थिला भाईना ताकू सफा करके मैंने रखी देछि, सुखेइनी पर्यंत। आउ पुआ आज मो पाखे दुष्टामी ना कहीं ना, जेहेतु बाबा अच्छा से छात उपर को जाइए। छात उपर कौन कर आसन देखिया। पलि छात उपर को सुखेवाई। तो छात उपर एक्चुअली बहुत जोर खरा हो गला। पुओ ये खेलुला। बाबा सब मार्बल भांगी देचु, आंटी गाली करेंगे। आ क्लिप मु आनी जो सुखेवाई, सी सब ढाली देछि ताकू। एनु ट्रेन गाड़ी करिवो, केते सुंदर मो ट्रेन गाड़ी करतबो नहीं कि बाबा? बाबा कौन करिवो? ट्रेन गाड़ी करिवो मो पो। आ भाईना तो सकाळु काम चली पर्यंत, छात उपर भी तांकर काम। आ बाप पुआ आज मस्ती कर छात उपर। जाऊँगी सुखे देवी। आज बहुत बड़ बाल्टी, गोटे बड़ बाल्टी एत सब मो हाथ में काचुची। आज गोटे बड़ बाल्टी पूरा फुल। एक्चुअली मेसीन टा कौन है ना, सी नुआ मेसीन टा आणबार कौन है के जानी, से चलुनी। तो भाईना कही आसो आज मेसीन देखा ठीक करने को, जेहेतु रविवार अच्छी। तो भाईना रे घरे आसिक देखा ठीक कर देगी जीव। हाँ, मु सुखेदेवी। ठाकुर पूजा भी एपर्यंत करनी, गले करी। देखु मो पु केते सुंदर ट्रेन बनई। एक्चुअली मो पु जिते बड़े कलर शिखी नाथिला ना, छोट थिला, तो एमती कलर वाला क्लिप आना होता। तो मोर सब बड़े कलर वाला ही क्लिप, कहीं मो पु कलर वाला क्लिप रु कलर ही शिखी। आपण मैंने भी देखते, छोट पिला माने खेलिबा संगे कलर भी शिखीजी ए क्लिप द्वारा। केते सुंदर से ट्रेन बनई मो पु देखु। मुझे गिनारे पुओ को खाइबा को पोमोग्रानेट। भाईना छात उपर थिले खोई देइचंदे। आ टिकिना को अछि। ए ट्रेन बाबा कोड़े नौचु? पिंकी नाना पाखु। एक्चुअली मो पुओ ट्रेन नौची रायगड़ा। रायगड़ा रु आनिबो पिंकी नाना आउ सिला नाना आनिबो। आउ बड़ नाना को से धरिकी आसीबो। आउ का को आनिबो? आउ बाबा को आनिबो। बाबा पर अच्छे आम पाखे। मो पुओ ट्रेन नहीं कि जाऊँगी, रेडी हो थाओ, सब आसो मो पुओ सांगे ट्रेन रे बसिकी। मुझे ठाकुर पूजा कर सारी जाऊँगी, कौन टी टिफिन बनईबी खाइबू आमे। कौन खाइबी? भजा कौन भजा मुझे चिकेन रे कड़े नहीं लुण हलदी मो पुआ आणिकी तंदूरी मसला ढाली देला। ना काटुचंदी पियाज चिकेन पे एते स्पीड काटुचंदी, गुपचुप वाला भी एते स्पीड काटु नथो पियाज। तेल अधिक पियाज ना गोटे देल पूरा हम हम ना दब आगे এটা খালি মশলা পাই দিও, চিকেন পাই কিছু चिकन मसाला
ଜଣା ପଡୁଛି ତ ତମେ କାଟିକି ଛାଡ଼ିଦେବ ସେ ତାର ଛଡ଼େଇବ।